मॉर्निंग एवरीवन। आज मैं करने वाली हूँ एक चैलेंज और उस चैलेंज का नाम है मदर नेचर। मीन्स आज के पूरे दिन मैं आपके साथ रहूंगी और हेल्दी फूड खाऊंगी। नो जंक फूड, नो बैड फूड, ओनली हेल्दी एंड यम्मी फूड। और मैं आपको अपने कुछ ईटिंग सीक्रेट्स भी बताऊंगी, तो मेरे साथ एंड तक बने रहना। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलना। अरे मेरा फोन आया है, मैं फोन पे बात करती हूँ, तब तक आप वीडियो एंजॉय करो। हाँ, थैंक यू, पर मुझे दूध नहीं पीना। लो ये तो खाओगी ना। Oh no! भाई, अभी बड़ी स्मार्ट है। दूध ले लिया तो दूध का इतना रखती थी। नहीं तो मुझे पसंद है, और मजा तो तभी आता है जब मलाई भी होती। तो आज मुझे खाने में मिला है मेथी का पराठा, साथ में दही, बादाम और ये मैंगो का अचार है जिसमें ऑयल नहीं, और ये है घी। तो मेरे पराठे हो गए फिनिश और अब मैं खाऊंगी बादाम। तो पेट पूजा तो अब हो गई, पर अब बारी है क्लासेस की। तो मिलते हैं क्लासेस के बाद। ओके मिस, बाय, थैंक यू। मम्मा, मेरी क्लास खत्म हो गई, अब सिर्फ 10 या 5 मिनट का ब्रेक है। जल्दी से कुछ खाने के लिए दे दो, भूख लग रही है। थैंक यू मम्मा। ठीक है, चलो टेस्ट करके देख लेते। नारियल पानी। आप लोग मुझसे पूछ रहे थे ना कि मेरी एनर्जी का क्या राज है। मेरी एनर्जी का राज है नारियल पानी। मैं डेली पीती हूँ। मम्मा, भूख लग गई है, थक गई पढ़ के। ओके, कैसे कर सकते हैं, मम्मी क्या देगी। आकर ले जाओ। तो मुझे मिले हैं फ्रूट्स, और फ्रूट्स में है बनाना और ग्रीन एप्पल। दोनों मुझे बहुत पसंद है, पर मुझे सबसे ज्यादा मैंगो पसंद है। तो अब बारी है लंच की, और लंच को देखकर तो मेरे मुंह में पानी ही आ गया। मेरा लंच बहुत कलरफुल है और मम्मा ने अच्छे से डेकोरेट करके दिया। तो चलो देखते हैं लंच में क्या क्या है। ये है भिंडी विद रायता, और ये है क्यूकम्बर, ये है स्प्राउट, ये है टमाटोज, और ये है दाल, और ये है राइस, और ये है पराठा।
टेस्टी है। और ये स्प्राउट है, इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, इसलिए मेरी मम्मा ने मुझे ये भी दिया है। आप देख रहे होगे कि सारी कटोरियाँ खाली हो गई है, पर एक अभी तक नहीं हुई है। पता है क्यों? क्योंकि भिंडी मेरी फेवरेट है और ये मसाले वाली भिंडी है जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद है, और अब मैं उसे खाऊंगी अपने फेवरेट पराठे के साथ। मेरा खाना हो गया फिनिश, पर अब मुझे थोड़ी सी मिर्च लग रही, इसलिए मैं पीऊंगी पानी। और ये पानी का ऊपर की बोतल में है जिसको मैंने रात को भर दिया था। सेल्फ सर्विस। और ये है टाइम मेरी नाश्ता का। So let's get started. मम्मा ने किचन में क्या बनाया है। 30 मिनट्स मैं थक गई। कुछ ना मुझे मम्मा ने कुछ टेस्टी बनाया। आप लोग सोच रहे हो कि मुझे क्या दिख गया है? मुझे दिखा है मैंगो शेक, और ये एकदम पल्प वाला मैंगो शेक है क्योंकि हमें पल्प वाला बहुत पसंद है। और मम्मा ने साथ में थोड़ी सी नट्स भी दिए, क्योंकि मम्मा बहुत स्मार्ट है। और इसके साथ स्पून भी है ताकि हम नट्स और मैंगो शेक को आइसक्रीम की तरह खा सके। भैया जल्दी आ जाओ, मम्मी ने मैंगो वाली आइसक्रीम बनाई है, जल्दी ये लो। इसमें तो बहुत सारा पल्प है। ये आइसक्रीम नहीं, ये था मैंगो शेक, और इसमें है मैंगो दूध, और अगर हम इसे जमा देंगे तो ये बन जाएगी आइसक्रीम। मुझे चटर पटर खाने का मन कर रहा है। चिप्स, चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक। मम्मा से पूछ लेते हैं। मम्मा, मुझे चिप्स, चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक खाने का मन कर रहा है, आप मुझे दे सकते हो क्या प्लीज? ये रही आपकी कोल्ड ड्रिंक और ये रही आपकी चिप्स। एंजॉय। थैंक यू मम्मा। मम्मी ने मुझे चिप्स दिए हैं, बनाना चिप्स, जो मेरे फेवरेट है, और ये भी होममेड है। और मम्मा ने कोरी की जगह दिया है पानी, और ये बहुत टेस्टी है, और इसमें है भुना हुआ जीरा, नमक, नींबू, मिंट लीव्स और साथ में शुगर। ये तो थी मेरी छोटू पेट पूजा, पर अगर आपको आगे देखना क्या होता है तो मिलता है मेरे डिनर टाइम पे। तब तक के लिए बाय बाय। हो रहा है 8:30 and it's time for dinner.
तेरा सुन के ना मुझे ढाबे की याद आ जाती है। ढाबे जैसी मिक्स वेज हो आज और साथ में 2 चपाती, मजा ही आ जाता। यहाँ पे खीरा है, गुड़ है, मिक्स वेज है और साथ में 2 चपाती भी है। ये है खीरा, ये है गुड़, ये है मिक्स वेज और ये है मेरी 2 चपाती। और जमीन पर बैठकर खाने का तो मजा ही कुछ और है। रोटी गुड़ के साथ भी बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैं थोड़ी सी गुड़ के साथ भी रोटी खाऊंगी। ये बाइट बहुत टेस्टी था। तो अब हो गया मेरा खाना फिनिश और थोड़ी सी वेजिटेबल बाकी है, मैं उसे अच्छे से फिनिश करूंगी। तो आज मैंने अपना पूरा दिन स्पेंड किया है आपके साथ। उम्मीद है आपको मेरे साथ मजा आया होगा। और आज पूरे दिन मैंने जो भी खाया है सब मुझे मदर नेचर से मिला है, इसलिए मुझे मिले हैं स्टार्स और वो भी फुल स्टार्स। तो जनरली सभी बच्चे होते हैं उनको चिप्स, पैक थिंग्स वो ज्यादा पसंद होती है, मुझे भी बहुत पसंद है, पर अभी मैं थोड़ा सा कंट्रोल कर रही हूँ और मदर नेचर की थिंग्स ज्यादा खा रही हूँ। और आपको भी मैं ये चैलेंज देती हूँ और आप मुझे कमेंट करके बताओ अगर आपको भी इस चैलेंज में फुल स्टार्स मिले और अगर आप ये चैलेंज कर रहे हो तो। और मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलना। चलो बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।